और आज हमारे पास है IT1875 SUF इंटेक्स का होम थिएटर, जिसमें प्रॉब्लम ये है कि इसका जो एक सेटेलाइट स्पीकर है, आप देख सकते हैं बस दो है, एक और ये दो, तो इसमें जो एक साइड का वो चलता नहीं है। जब भी उसको लगाते हैं तो आवाज़ बहुत कम आता है, बहुत ही ज़्यादा कम आता है। तो आज हम देखेंगे कि ये फॉल्ट क्यों होता है और उसको हम ठीक कैसे कर सकते हैं। आप इसे चेक कर सकते हैं, जिस साइड चल रहा है उस साइड आप इसे लगा दें तो इसमें आवाज़ आना चाहिए, जिससे पता चल सके कि ये स्पीकर सही है, बाकी जो सॉकेट है काम नहीं कर रहा है, फिर यहाँ से जो है इन आउटपुट नहीं आ रहा है। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। चीज़ जो आपको चेक करना है वो है ये जो वायर है आपका, जो स्पीकर पे गया हुआ है, जिस भी स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा है, उसको आप पहले क्या करें, मल्टीमीटर की हेल्प से कंटिन्यूटी पे सेट करके इसको चेक करें। इस पर कंटिन्यूटी बताना चाहिए। अगर बता नहीं रहा है मतलब आपका स्पीकर ही क्या हो सकता है कि अंदर से जल गया हो, ख़राब हुआ, या फिर इसका वायर कहीं से कटा हुआ हो। तो पहले आपको इसको चेक करना है, उसके बाद हम बोर्ड में चेक करेंगे क्या क्या फॉल्ट हो सकता है। तो आप देख सकते हैं ये इसका मदरबोर्ड है, जिसमें दो IC लगी हुई हैं, ये और ये। इसमें जो IC यूज़ होता है वो होता है 20-25 IC जो होता है वो यूज़ होता है। इसमें टोटल 16 लेग होता है। तो आपको पहले थोड़ा समझना चाहिए कि ये IC के लेग्स में का डिटेल क्या क्या है, उसको हम एक बार समझ लेते हैं। तो ये देखिए वो IC है, तो इसमें होता है टोटल 16 पिन होता है, एक साइड पे 8, एक साइड पे 16, एक साइड पे 8 होता है। तो देखिए इसका जो 16 नंबर का पिन होता है उसमें ना 12 वोल्ट का DC इनपुट जाता है, और जो 12-13 है, 4 और 5 है, ये ग्राउंड है। तो ये स्पीकर के लिए, बैटरी के लिए और साउंड आउटपुट के और इनपुट के ग्राउंड का सबके लिए सेम रहता है। और जो पिन नंबर 1 है उसमें एक स्पीकर का पॉजिटिव, और पिन नंबर 15 उसमें एक स्पीकर का और पॉजिटिव जो आउटपुट है वो रहता है। और जो पिन नंबर 7 है और 10, इसमें हमारा जो इनपुट रहता है ऑक्स का, वो इसमें आता है पॉजिटिव, राइट चैनल और लेफ्ट चैनल, और एक ग्राउंड इसमें आ जाएगा। तो अब हम इन पिन को आइडेंटिफाई करते हैं इस बोर्ड में पहले। तो देखिए हमको पहले पता लगाना है कि ये एक IC का पिन है। देखिए ये एक IC लगा इधर यहाँ पास, और ये एक IC है। इसका जो ये देख रहे हैं दूसरा लेग जो है शॉर्ट हुआ है, ये ग्राउंड का है, देख सकते हो ऊपर नीचे ये और ये। तो हमको पहला पिन ढूंढना है, तो फिर 16 पिन ढूंढना है। तो 16 पिन में क्या है कि जो 12 वोल्ट इनपुट है वो आया होगा। तो देखिए जो स्पीकर है ये, सॉरी ये जो कैपेसिटर है, फिल्टर कैपेसिटर, जहाँ से 12 वोल्ट आ रहा है, तो उसका पॉजिटिव लेके ये वाला है, ये वाला जो लेग पॉजिटिव है। देखिए यहाँ से ट्रैक कहाँ गया हुआ है, ये देखिए यहाँ से आके यहाँ जाके ये इसमें आया हुआ। देखिए तो ये वाला जो पिन है 16 नंबर का पिन है, इस वाले IC का, ये तो ये मिल गया, ये पॉजिटिव है। तो उसका मतलब जो साइड वाला है ये हम लोग का 15 है, मतलब ये राइट साइड के आउटपुट के लिए है। ये इसमें गया, देखिए इसे यहाँ से आ गया, यहाँ से ये गया है, ये इसमें आया है। तो ये देखिए स्पीकर का आउटपुट ये राइट साइड का है, ये लेफ्ट साइड का है, और ये ग्राउंड है। तो देखिए इस केस में ज़्यादातर ख़राब क्या होता है कि जो हम लोग का ये होता है, जो सॉकेट होता है इसका, जिससे हम स्पीकर को लगाते हैं, ये ख़राब रहता है। जो बहुत ही ज़्यादा मतलब कॉमनली ये ख़राब रहता है। ये चीज़ जो स्पीकर का आउटपुट के लिए जो सॉकेट लगा रहता है, ये अंदर से ख़राब हो जाता है और ढीला हो जाता है अंदर से, तो काम नहीं करता है। तो अगर ये ख़राब है उसको हम चेक करने के लिए कैसे करेंगे कि देखिए यहाँ पर जो टर्मिनल्स दिया हुआ है लेफ़्ट और राइट का, तो हम क्या करेंगे कि जो स्पीकर का जो ये पिन है, ये पिन जो देख रहे हैं आप लोग, इसमें हम लोग वायर लगा लेंगे यहाँ पास और इसमें, और दोनों वायर को हम क्या करेंगे ग्राउंड में, और उसमें टच करके देखेंगे जिस भी साइड का ख़राब हुआ और चल रहा है, मतलब आपका ये जो पिन है ये ख़राब है। और अगर यहाँ से भी वायर निकाल के इसको टेस्ट करने पे अगर नहीं बज रहा है, तो मैक्सिमम जो चांसेस होता है ख़राब होने का, वो आपका IC ख़राब हो सकता है। तो उस केस में आपको IC चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पास 2 IC, एक IC की है और एक IC है। तो ये जो IC ये आपका सैटेलाइट स्पीकर जो है, तो उन दोनों को चलाता है, और ये जो IC है ये आपका सबवूफर को चलाता है, जो 4 इंच का इसमें लगा हुआ है सबवूफर। तो बस इतना ही फॉल्ट रहता है, आपको ये चेंज कर लेनी है अगर ये ऐसा होता है तो। या तो आप मार्केट से ये नया ला सकते हैं, इसको भी लगा सकते हैं पूरा नया। सो ये सॉल्यूशन है इसका। बाकी जो कैपेसिटर्स और रेजिस्टर्स वगैरह से बहुत कम ख़राब होते हैं, तो आपको यही देख के चलना है।